आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री। स्टडी ग्लोस पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों हिमालय में भूकंप। हिमालय में एक बड़ा भूकंप आएगा। क्या ये भारतीयों की वजह से आएगा? क्या ये इंडियंस की वजह से आएगा? चलिए देखते हैं। अच्छा एक आर्टिकल था टाइम्स ऑफ इंडिया का, मुझे लगा कि आपके समक्ष साझा करना इसको ज़रूरी है। कमेंट बॉक्स में बताओ कि आप कौन कौन से टॉपिक्स चाहते हो, मैं उस पर लेक्चर बनाने की कोशिश करूंगा। होली 30 कूपन कोड यूज़ करिए, हमारी होली सेल लाइव है। सारे कोर्सेज पे 30% ऑफ है। एनसीईआरटी, यूपीएससी, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, डार्क साइकोलॉजी, 50 से ज़्यादा कोर्स हमने आपके लिए बनाए हैं। जो भी आपको चाहिए ले लीजिए। अफोर्डेबिलिटी हमारा मेन प्रायोरिटी रहती है। 250-250 के कोर्सेज हैं। कम ऑन, यही कोर्स आपको 20-20, 30-30 हज़ार के मिलेंगे और इतनी क्वालिटी भी नहीं। हिमालय जो है, क्यों हम इसकी बात कर रहे हैं? मैंने इस पर काफ़ी लेक्चर्स लिए हैं, लेकिन ये आर्टिकल बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली चीज़ों की बात करता है। तो हम सारी खतरनाक आपदाओं के बारे में बात करेंगे, उसके इम्पैक्ट की बात करेंगे, अभी कितना बड़ा खतरा है। आज हर कोई हिमालय जाता है। वैसे आपको बता दूं कि सोनम वांगचुक प्रोटेस्ट कर रहे हैं लद्दाख में, और हमारा सबका उनको साथ है। 21 दिन की हंगर स्ट्राइक पे हैं। सरकार को उनकी बात सुननी चाहिए। हिमालय को बचाने की उनकी भी मुहिम है एक। हिमालय ने पिछले 100 साल में 1905 में, 1934 में और 1950 में इन 3 बार भयानक अर्थक्वेक देखा है, भूकंप देखा है। लेकिन उसके बाद नहीं, टेक्टोनिक प्लेट्स के मूवमेंट की वजह से अर्थक्वेक आता है, एनर्जी सडन रिलीज होती है। बहुत सारे लेक्चर्स किए मैंने। अब क्या है, देखिए, बहुत समय से अर्थक्वेक नहीं आया है, यानी कि एक स्ट्रेस जो है वो अंदर डेवलप हो रहा है। और कहीं ना कहीं अगर हिमालय की बात करें तो हमको अच्छे खासे गैप्स भी देखने को मिले हैं। नॉर्थ ईस्ट, ये स्पेशली जो हिमालयन रेंज है ना, यहां पे आप अगर भूकंप देखो ना, हिमालय में आते ही रहते हैं। और हिमालय यंग है, हिमालय अभी भी बढ़ता ही जा रहा है। जो प्लेट है ना वो ऊपर ही उठती जा रही है। जैसे ये पेनिनसुलर इंडिया में कभी भूकंप नहीं आएगा क्योंकि स्टेबल हो चुकी है। अरावली इज द ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज। विंध्या की अगर बात करें तो ये पूरा स्टेबल है, ये कहीं मूव नहीं कर रहा है, लेकिन ये ऊपर उठती जा रही है। और जाहिर सी बात, अगर ऐसा होगा तो भूकंप आते रहेंगे और एनर्जी रिलीज होती है। लेकिन बहुत समय से यहां पे भूकंप नहीं आए हैं और ये डर की बात है। अब अगर आप देखो तो जोन 2, 3, 4, 5, जोन 5 में आपको ये पूरा नॉर्थ ईस्ट, ये हिमालय रीजन जोन 4 और जोन 5 में। जोन मतलब ये 4 और 5 का मतलब ये है कि रिक्टर स्केल 7 से 10। अब अगर 7 से ऊपर गया ना तो तबाही मच जाती है। खेल खत्म, पैसा हजम, मैदान हो जाएगा, सब कुछ, सब भड़बड़ा के नीचे आएगा। यही हमको देखने को मिला है। हालांकि अभी भारत में बहुत बड़ा अर्थक्वेक नहीं आया है। अब सेंट्रल हिमालय एक इस तरीके का गैप हमको देखने को मिला है जहां पे एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आ सकता है। सेंट्रल हिमालय का भी डिवीजन है। ट्रांस हिमालय सबसे ऊपर, फिर ग्रेटर, फिर लेसर, और उसके बीच में आता है सेंट्रल हिमालय, ठीक है ना, जिसमें आपका पूरा नेपाल, भूटान सब कवर्ड है। ये जो इंटरवल है ये 500 साल, देखिए पिछले 500 सालों में यहां मैंने क्या बताया कि अर्थक्वेक आते रहते हैं। लेकिन अगर कोई एब्सेंस है, ठीक है ना, कोई मिसिंग, जिसको मिसिंग स्लिप कहते हैं, एक साइकिल होती है भूकंप के आने की और प्रेडिक्शन होती है कि हाँ इस समय पे भूकंप आता रहेगा। लेकिन अगर वो मिस हो गया, इसका मतलब एनर्जी स्टोर होती जा रही है। ये वैसे ही होगा कि आप गुस्सा जो है डेली प्रकट करते हैं, लेकिन किसी वक्त आपने गुस्सा प्रकट नहीं किया, 1 हफ्ते 2 हफ्ते हो गए, लेकिन वो गुस्सा अंदर है और जब वो फटेगा तो तबाही मचेगी। जब आपका गुस्सा आएगा तो ऐसे ही जब हिमालय का गुस्सा आएगा तो तबाही मचेगी। अब ये समय समय पे अपने स्ट्रेस जो है वो रिलीज करता रहता है। पूरा गुस्सा नहीं निकालेगा, थोड़ा बहुत गुस्सा निकालेगा। जैसे 1991 में उत्तरकाशी, 1999 में चमोली अर्थक्वेक, लेकिन तब भी पूरी एनर्जी जो है वो नहीं निकली। नेपाल में 2015 का अर्थक्वेक, ये सब अर्थक्वेक आए हैं, लेकिन फुल स्ट्रेस अभी भी नहीं निकला है। हिस्टोरिकल एग्जांपल की बात करें तो सेंट्रल हिमालय में 1803 में भयानक अर्थक्वेक आया था। 7.5 रिक्टर स्केल पे तीव्रता नापी गई थी। अब उस समय इतना खतरनाक हुआ था, भयानक लैंडस्लाइड देखने को मिली थी। गांव के गांव मिट गए थे दोस्तों। सॉइल में लिक्विफिकेशन हो गया, गंगा तक, यूपी तक आ गया, पूरा कुतुब मीनार तक हिल गया था। आप समझ सकते हैं। तो ये हुआ था, ये 1803 में 7.5 की तीव्रता का अर्थक्वेक जब आया तो तबाही मच गई थी, ठीक है ना। हम हिमालय की बात कर रहे हैं, हम भुज वाले अर्थक्वेक की बात नहीं कर रहे हैं।
1905 में जो कांगड़ा इवेंट आया, ठीक है ना, अगर 7.8 का, वो भी बहुत भयानक था। आज अगर 1905 में कांगड़ा में जो उस समय जो हिमाचल में कांगड़ा वैली है, आपको पता ही है, तो अगर वैसा इवेंट होता है आज, तो आपको बता दूं कि सबसे पहले तो भारत को अरबों रुपए का लॉस होगा, हजारों घर ढह जाएंगे, यूपी से लेकर दिल्ली तक सब हिलेगा और लोग मरेंगे और हजारों की संख्या में कैजुअलिटी होगी, डायरेक्ट लॉस होगा, डायरेक्ट लॉस। इतना बड़ा अर्थक्वेक जो है वो हमारे मॉन्यूमेंट्स, स्पेशली जो गैंजेटिक प्लेन में है, सेंट्रल हिमालय कितनी दूर है, एपी सेंटर का कितनी दूर, धड़धड़ा के इंटेंसिटी ट्रैवल करेगी, दूर दूर तक ट्रैवल करेगी। तो ये जो गैंजेटिक प्लेन में हमारे इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट्स है यूपी में, दिल्ली में, उन पे भी असर आएगा। और दिल्ली में तो मैंने आपको बताया ही है कि जो अनरेगुलेटेड 90% जो बिल्डिंग्स है ना, वो हमारे कोड को फॉलो ही नहीं कर रही हैं। जो कोड दिए गए थे कि ऐसे बिल्डिंग होनी चाहिए, भूकंप रहित बिल्डिंग होनी चाहिए, अब आप तोड़ के तो बनाओगे नहीं। जो भयानक डेवलपमेंट होता जा रहा है उसको हमको चेक करना पड़ेगा। नॉर्थ ईस्ट हिमालय की बात करें तो यहां पे 1897 और 1950 में भयानक अर्थक्वेक होना आया था, तब भी गैप्स हमको देखने को मिले थे। और तिब्बत पे चले जाओ, थोड़ा सा और नॉर्थ चले जाओ, वहां पे भी अर्थक्वेक जब आया था, तो देखिए अर्थक्वेक जब आता है ना तो अपने साथ और भी बहुत सारी चीजें लेके आता है। समुद्र के अंदर अर्थक्वेक आएगा तो सुनामी आ जाएगी, बाहर तो लैंडस्लाइड होने लगेगी, स्पेशली हिमालय रीजन में लैंडस्लाइड। और क्योंकि हिमालय रीजन की बात करें, ग्लेशियर्स है, तो तुरंत फ्लैश फ्लड्स आने लगेंगे, फ्लडिंग होने लगेगी। और यहां पे क्योंकि इंसान रहते तो इंसान डूबेंगे। भाई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है तो वो बर्बाद होगा, करोड़ों रुपए, अरबों रुपए जो है वो सरकार के बर्बाद होते हैं। नॉर्थ ईस्ट हिमालय की बात करें तो इसमें भी जो डैम्स यहां पे बने हुए हैं ये खतरे में है। नॉर्थ ईस्ट में तो भयानक डैम्स हमको देखने को मिले हैं, स्पेशली डाउन स्ट्रीम। चाइना और भारत ने बहुत सारे डैम्स बनाए हैं, चाइना भी इसमें, चाइना तो एक नंबर, एक कदम आगे है, उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ता एनवायरमेंट का। 1950 में जो मैग्नीट्यूड 8.6 वो मैकमेहन लाइन के थोड़ा सा दूर था, ठीक है, और उसने ऐसी की तैसी कर दी थी 1950 में। 1950 में जो अर्थक्वेक आया था, क्या है कि जो डैम बना है, अर्थक्वेक आया, डैम टूटेगा, और अगर डैम टूटा तो पूरी नदी जो है, जो आपने पानी स्टोर किया है, वो फ्लड्स, भाई वो पूरा रिलीज होगा एक टाइम पे। और जब ऐसा हुआ तो स्लोप है ना, स्लोप, ठीक है, गांव डूबेंगे। यानी कि एक फ्लडिंग की समस्या जो है, अर्थक्वेक से जो तबाही हुई वो तो है ही, फ्लडिंग की समस्या जो है वो भी पैदा हो जाती है। बाद में डाउन जो डैम है वो मतलब वही है कि फ्लैश फ्लड्स आए इस वजह से, जो 1950 का अर्थक्वेक था। अभी अगर ऐसा कुछ होता है तो अब 1950 तब था, अब 2024 है, आप समझ रहे हो ना। तो हम तब से लेकर अभी 84 साल आगे आ गए हैं, 74 साल आगे आ गए हैं। तो अब 74 साल में तो कितने डैम्स बन गए हैं। 1950 में तो ब्रह्मपुत्र, जो बहुत बड़ा, ब्रह्मपुत्र में तो ऑलरेडी फ्लड्स आते ही रहते हैं, रिवर वैली में है आसाम, ठीक है ना। अभी अगर ऐसा होता है तो सिचुएशन इतनी खराब हो जाएगी कि जितने डैम्स बने हैं ना, अगर इस इंटेंसिटी का अर्थक्वेक आता है सब जाएंगे। और ये छोटे छोटे जो ये तो नहीं, चलिए मैं इसको आपको आगे दिखाता हूं। ये तो पूरा ब्रह्मपुत्र नदी का कोर्स है, ठीक है, कैलाश मानसरोवर से पूरा निकलती है, फिर यहाँ पे ये एकदम शार्प टर्न लेती है दिहांग गॉर्ज बनाते हुए, अरुणाचल प्रदेश में जाती है, ये यहाँ पे लोहित कहते हैं। इसके बाद फिर ये आगे होते हैं बांग्लादेश में, और फाइनली ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र का मिलन होता है, जहाँ पे ये सुंदरबन डेल्टा बनता है, और फाइनली बे ऑफ बंगाल में दोनों नदियां मिलके गिर जाती हैं, है ना। ये चीज है। अब ये आप देख सकते हो कि जो एवरेज डिस्चार्ज है, बहुत डिस्चार्ज होता है। ब्रह्मपुत्र नदी जो है ना वो बहुत ही, कहते हैं ना कि बड़ी वो नदी ही बहुत अपने आप में ही हिमालयन रिवर सिस्टम का पार्ट है, तो बड़ा उसका भयानक कोर्स होता है, और वो गिफ्टेड है, वो नॉर्थ ईस्ट को पूरा पानी देती है, ठीक है, लेकिन डिस्चार्ज तगड़ा है। हमेशा आसाम डूबता है ब्रह्मपुत्र की वजह से, रिवर वैली में, मतलब समझ रहे हो ना, रिवर वैली क्या, नदी के बीच में ब्रह्मपुत्र, नदियों के बीच में ब्रह्मपुत्र आसाम बसा हुआ है। अगर आप गुवाहाटी गए हो तो आप समझ रहे हो, बहुत खूबसूरत, शाम में तो उमानंदा जाओ, मजा ही आ जाती है। ये चीज है। तो हिमालय से जो अभी इमेजेस हमको देखने को मिल रही है, भयानक कंस्ट्रक्शन, जबरदस्त। देखिए ये तब था, एनर्जी रिलीज हुई 1950 में, भूकंप आए, 1905 में भूकंप आए, लेकिन उस समय इतना डेवलपमेंट नहीं था, इतने पैसे खर्च हमने नहीं किए थे। लेकिन आज जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी पे सवाल उठाए जा रहे हैं, अब यहां पे ये देखना जरूरी हो जाएगा कि अगर इस तरीके का अर्थक्वेक आता है तो क्या इसका प्रभाव पड़ेगा। हमने आपको बताया कि जब उस समय
तबाही मची थी, आज तो भयानक कंस्ट्रक्शन है। हिमालय का लैंडस्केप ऐसा है कि स्लोप बहुत ज्यादा है, शिमला बर्बाद हो रहा है। मैंने आपको बताया कि कुछ कुछ बिल्डिंगें 90 डिग्री पे हैं। तभी देखिए अभी पिछले साल जब बारिश हुई, पूरे हिमाचल में तबाही आ गई, पूरा हिमाचल, क्योंकि बिल्डिंग ऐसी है, अनरेगुलेटेड कंस्ट्रक्शन है, जरा सी बारिश होगी ना तो खेल खत्म है। ह्यूमन इंड्यूस्ड चेंजेस जो हमने किए हैं भाई, नेचुरली रेगुलेटेड है। ये वही बात हो गई, आप फल खाओ, फल में नेचुरल शुगर है, लेकिन अगर आप रिफाइंड शुगर लेते हो ना तो वो आपको नुकसान करेगा। तो नेचुरली रेगुलेटेड एनवायरनमेंट ठीक है, लेकिन हमने यहां पे कहीं सड़क काट दी है, कहीं डैम बना दिए हैं, कहीं टनल बना दी है, जिसकी वजह से दिक्कत है। अब देखिए ये लैंडस्लाइड और रॉकफॉल का हमको ये देखने को मिलता है। चार धाम प्रोजेक्ट चल रहा है, जो चार धाम प्रोजेक्ट बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। और देखिए आपके पास कोई चारा नहीं है, भारत के पास कोई चारा नहीं। क्यों नहीं चाह रहा है? क्योंकि उधर आप नहीं करोगे तो चाइना कर लेगा। चाइना को काउंटर करना है, उसके लिए इन रोड्स की जरूरत है। लेकिन सिल्कियारा टनल में जो हुआ, कोलैप्स हो गई थी। आपको पता है ना, 41 वर्कर्स ट्रैप हुए थे, 17 दिनों के लिए उनको निकाला गया था। यही चार धाम प्रोजेक्ट का पार्ट था, और यही बोला गया कि इस प्रोजेक्ट को रेगुलेट करिए, सही से करिए, वरना और ऐसी तबाही जो है हमको देखने को मिलेगी। जो गंगोत्री, यमुनोत्री, अभी तो केदारनाथ का था 10 मई से शुरू हो रही है। केदारनाथ, बद्रीनाथ, चार धाम, छोटा चार धाम जिसको बोला जाता है। तो रोडें बहुत पतली हैं, काफी टाइम लगता है, 250 किलोमीटर है तक जब आप ऋषिकेश हरिद्वार से जाएंगे, ठीक है ना। सोनप्रयाग में गाड़ी खड़ी करेंगे आप, उसके बाद फिर गौरी कुंड तक जाएंगे, वहां से 18 किलोमीटर की ट्रैकिंग होती है केदारनाथ में। बाकी जगह आपको ट्रैकिंग नहीं करनी है। खैर मैं यहाँ पे इसकी जानकारी नहीं दे रहा हूं। मेरा कहने का मतलब यह है कि डेवलपमेंट है। अब ये टूरिस्ट के लिए तो अच्छा है, हम सबके लिए अच्छा है, लेकिन क्या हिमालय के लिए अच्छा है? और मैं आपको हमेशा बताता हूं कि नेचर को घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता। नेचर को क्या फर्क पड़ेगा? फ्लैश फ्लड आ गया, तुम मरोगे, हम सब मरेंगे, है ना। इंसान मरेंगे यार, और थोड़ी ना कोई मरेगा, हमारी कैजुअलिटी होगी। डिफॉरेस्टेशन, रोड भाई, जंगल पे जंगल हटाए जा रहे हैं, सॉइल इरोजन जिसकी वजह से हो रहा है, रोड बनाई जा रही है, और इन स्टीप स्लोप्स को काट के, देखिए इन्वायरमेंटल कमेटी बनाई जाती है, बट वो अगर रिकमेंडेशंस देती है तो कहीं ना कहीं सरकार इसको दरकिनार भी कर देती है कि पहले डेवलपमेंट ज्यादा जरूरी है, ये इस समय की नीड है। 8 मीटर वाइड रोड की बात की जा रही है। कैसे 8 मीटर? आप इतनी चौड़ी रोड को करना मतलब पहाड़ को काटते जाओ। स्लोप होता है भाई, बारिश होगी, जा रहे हो किसी दिन बस से, 100 लोग हैं, एक पत्थर गिरेगा, लैंडस्लाइड, पूरी बस खाई में। ऐसे डिजास्टर हमको देखने को मिले हैं। रैपिड सब्सिडेंस जोशीमठ का, जो नीचे पूरी, आप ये समझो कि ऊपर पहाड़ है, पहाड़ के नीचे जो है वो आपने सुरंग निकाल दी, सबसाइड हो गया, वो पानी रिस रहा था, और धीमे धीमे पूरा जोशीमठ जो है, जब घर में देखा क्रैक्स देखने को मिला, अरे बाप रे, पाताल पाताल लोग दिख गया, ठीक है ना। और हिमालय की पॉपुलेशन 1971 से लेकर 2021 तक 1.5 गुना ज्यादा बढ़ गई है। लोग इस समय हिमालय में, हिमाचल प्रदेश आता है हिमालय में, उत्तराखंड आता है, जम्मू कश्मीर आता है, वहां पे लोग रह रहे हैं, दूर दराज एरिया में लोग रह रहे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट आ गए हैं वहां पे, ठीक है। ये इस तरीके की तस्वीरें जो है जोशीमठ में हमको देखने को मिली थी। सो रहा है आदमी, आराम से क्रैक आ गया, बेड घुस गया अंदर, और वो आदमी में अंदर, जोशीमठ को खाली कराया गया फिर। और ऐसे ही जब जोशीमठ की न्यूज आई थी दोस्तों पिछले साल, तो बहुत सारे ऐसे सवाल उठे थे कि ये और भी उत्तराखंड के शहर, क्या ऐसा ही हाल होगा? एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो सुपर डैम प्रोजेक्ट जो बनाए जा रहे हैं। अभी सुपर डैम प्रोजेक्ट भारत और चाइना दोनों ही मिलकर इसको बना रहे हैं। चाइना की इसमें ज्यादा गलती है, ठीक है ना। जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जहां पे चलाए जा रहे हैं, 2 प्रोजेक्ट, एक अरुणाचल प्रदेश में, अगेन ब्रह्मपुत्रा पे ही इसको बनाया जाएगा। 600 मेगावाट का कामिन प्रोजेक्ट है, जो कि बिचौन और तेंगा रिवर पे, और 2000 मेगावाट का सुबानसिरी लोअर हाइड्रो प्रोजेक्ट है। और उधर जो चाइना ने प्रोजेक्ट बनाया वो तो अलग है। चाइना अपनी ये जो वाटर्स है इसको कंट्रोल करना चाह रहा है, और इसको ये मोड़ेगा, क्योंकि चाइना में भी ड्रॉट तरीके की सिचुएशन है, उसको काउंटर करने के लिए भारत को भी तो बनाना है। तो जब तक दूसरे देश नहीं सुधरेंगे, हम कैसे सुधर जाएं? लेकिन ये सियांग हो गया, सुबानसिरी होगा, तवांग हो गया, कामेंग हो गया, दिक्रोंग, तिराप, ये जितने भी आपको प्रोजेक्ट दिख रहे हैं दोस्तों, 130 प्रोजेक्ट 8 नदियों पे बनाए जा रहे हैं। ये अलग अलग जगह पे, ये जितने भी आपको ब्लैक्स में दिख रहे हैं ना, ये देखो, ये नदी है, ये नदी है, ये डैम्स है छोटे छोटे, ये सब डैम्स बनाए गए हैं। तो ये डैम्स, नदी को बहने दो, डैम्स, नदी का कोर्स चेंज हो जाता है, कोर्स चेंज होगा, पहाड़ों को काटेंगी, और ज्यादा दिक्कतें आएंगी। तो जो नेचुरली चीजें हैं ना, उसको नहीं छेड़नी चाहिए, लेकिन हमको करना पड़ रहा है, हमारे पास चारा नहीं है, क्योंकि चाइना जो है वो बदतमीजी कर रहा है। चाइना ने 55 में से 11 प्रोजेक्ट को
पूरा कर लिया है और तिब्बत रीजन में और ज्यादा। अब आप एक बात बताइए कि जब ऐसे प्रोजेक्ट लगातार चलाए जाएंगे, ये तो कंपटीशन हो गया ना भारत और चाइना में। अब ये कंपटीशन में हिमालय को नजरअंदाज करते जा रहे हैं कि तुम ऐसी जगह पे रह रहे हो जहां पे इतना ज्यादा प्रोजेक्ट अनस्टेबल हिमालयन रीजन में ये मुश्किल हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, सेंट्रल हिमालय, मतलब ये पूरा डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट पे होगा अगर ऐसा कुछ भी होता है। जोशीमठ कहां पड़ता है, कौन से राज्य में पड़ता है ना? ये चीज है। 320 एडिशनल प्रोजेक्ट और ज्यादा। तो ये जो एक्टिविटीज है ये हाइड्रोलॉजिकल कंडीशन को यहां पे चेंज करेंगे और कहीं ना कहीं एक तो प्रॉपर स्ट्रेस लिखना नहीं है, ऊपर से ये सिचुएशन ये और ज्यादा खतरनाक चीज हो जाएगी। हाइड्रोमैकेनिकल स्ट्रेस इतना ज्यादा हो जाएगा ना कि बहुत भयानक भूकंप आएगा। सिक्किम में आप देखिए क्या हुआ। सिक्किम में 4 अक्टूबर 2023 ग्लेशियल GLOF ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट हुआ। ठीक है, भयानक। तीस्ता रिवर लचन वैली पे बह गए सब पूरा, मतलब समझ लीजिए कि, और ये इसी वजह से ही होता है। ठीक है, स्लोप, अनरेगुलेटेड डेवलपमेंट सब नीचे आया। ठीक है, तो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने बोला कि जो फ्लैश फ्लड है ये, अच्छा उस समय तो क्लाउड बर्स्ट हुआ था, ठीक है, जो कि लोना ग्लेशियर लेक, और उसकी वजह से फिर अंदर वो नीचे आ गया, पूरा का पूरा पानी जो है वो नीचे आ गया। 7 फरवरी 2021 में सेम चीज ऋषि गंगा, धौली गंगा में देखने को मिली, चमोली उत्तराखंड अगेन, जिसमें 200 से ज्यादा लोगों की जान गई। 2013 केदारनाथ डिजास्टर, ये हम कभी नहीं भूलेंगे। केदारनाथ पे जो 2013 में डिजास्टर, अगेन ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट, पूरा पानी ग्लेशियर्स का, धीमे धीमे ग्लेशियर्स में पानी जो है ना, ग्लेशियर्स आते रहते हैं। ठीक है ना, ग्लेशियर्स ज्योग्राफी का एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इरोजन और डिपोजिशन। मतलब जैसे नदी है, नदी क्या करती हैं, वो पहाड़ों को काटती हुई जाती है, इरोड करती हुई जाती हैं, और एक जगह वो डिपॉजिट कर देती हैं, उसको डिपोजिशन कहते हैं। तो ज्योग्राफी ये में सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। लैंडफॉर्म्स इसी से ही बनते हैं। जो आज आप यूपी में रह रहे हो ना, वो डिपॉजिट हुआ है। जो नदियां जो हैं सब मलबा काट काट के यहां पर रखती गई हैं। ठीक है, तो डिपोजिशन एलुवियल सॉइल का है ये। तो ऐसे ही ग्लेशियर्स करते हैं, ग्लेशियर भी मूव करते रहते हैं, धीमे धीमे पानी जो है वो डिप्रेशन में जमा होता रहता है। लेकिन जब पानी बहुत ज्यादा हो जाता है तो वो नीचे आएगा ना, और नीचे आएगा, स्लोप है, और अगर वो अनरेगुलेटेड है तो वो और भयानक तरीके से। तो ये ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट का देख सकते हैं ना कि फ्यूचर ग्रोथ इतनी ज्यादा हो जाती है। अब अगर ऐसा होता है तो ये नीचे आएगा, टर्मिनल फ्रंटल मोरल सबसे सामने वाला पार्ट, ये चीज हमको देखने को मिलती है। 22 मार्च 1959 में वेजोंत डैम में, जो कि वेनिस इटली में, ये कंपैरिजन दिया हुआ है कि जो वेनिस इटली में पड़ता है वो एक एग्जांपल है कि अगर ऐसा इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट आप बनाते रहोगे तो कितनी ज्यादा बर्बादी हो सकती है। 262 मीटर हाई डैम था, लैंडस्लाइड आई, मेगा सुनामी लेक में आई, खेल खत्म, खेल खत्म। ये पहले था और बाद में ये देख सकते हो खत्म हो गया सब कुछ, और जिसमें इसमें गांव गए वो अलग। तो जब भी आप हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हिमालय में बनाओ, 2 देश यहां पे लगातार लगे हुए हैं, आप हमेशा ये देख लो कि उसका इंपैक्ट कितना ज्यादा खतरनाक होगा, क्योंकि यहां पे जो प्लानर्स हैं वो एनवायरमेंटल हजार्ड्स को पूरी तरीके से इग्नोर करते हैं। पूरी तरीके से तो नहीं, लेकिन हां ये है कि छोटी मोटी चीजें इग्नोर की जाती है, और छोटी छोटी पर मोटी बातें, इसी से ही दिक्कत होती है। सिक्किम का जो इवेंट है वो हमको ये बताता है कि अब थोड़ा सा स्टेप बैक, हमको वी नीड टू टेक ए स्टेप बैक एंड वी टू रीथिंक कि भाई क्या दिक्कत है। ये आप देख सकते हो, ये पहले था लोनक लेक, और उसके बाद फिर बाद में देखिए क्या हुआ। और ये पिछले साल मैंने कवर भी किया था अगर आपको याद होगा। तो आर्मी पर्सनल जो थे उनकी जान गई, वाटर एकदम से रिलीज हुआ, बड़ा मुश्किल हुई, क्लाउड बर्स्ट हमको देखने को मिला। अब क्लाउड बर्स्ट तो इसमें तो ग्लोबल वार्मिंग डायरेक्टली इन्वॉल्व है, ठीक है ना। तो इसीलिए कभी भी सबसे पहले अगर हम ऐसे प्रोजेक्ट को देखते हैं तो इसमें एक्सपर्ट्स का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। हम ये नहीं कह रहे आप डेवलपमेंट करिए, लेकिन रेगुलेटेड डेवलपमेंट हो, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये बहुत ज्यादा जरूरी है। टूरिस्ट आ रहे हैं तो आप होटल पे होटल नहीं बना सकते, आप वहां पे उन जगहों पे प्रॉपर्टी नहीं बना सकते जहां पे दिक्कत है। अगर बहुत ज्यादा ये ऑलरेडी हो रहा है तो सरकार को कदम लेने पड़ेंगे, सरकार को एक्सपर्ट्स की बात माननी पड़ेगी, इन्वायरमेंटलिस्ट की बात माननी पड़ेगी कि उनका क्या कहना है ना। तो ये सारी चीजें थी। फिलहाल अभी तो जो है सो है, अभी जैसा चल रहा है वैसे ही चल रहा है, अभी तो कोई दिक्कत ऐसा सच नहीं है। बट हाँ, एक बड़ा भूकंप वेट कर रहा है दोस्तों, अब ये कभी भी आ सकता है, बट अभी आप टेंशन ना लीजिए, ठीक है। उम्मीद है कि सरकार इन चीजों पे गौर करेगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।